प्रॉब्लम क्या है, नेक्सॉन गाड़ी, तो यहाँ पे मोड चेंज करता हूँ मैं, तो कुछ इस तरीके से आवाज़ आता है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम मेरे हिसाब से क्या है, ये जो मोटर है ना, ये डायरेक्शन मोटर है, उसका प्रॉब्लम है। इसमें अभी चेंज करूँगा मैं, तो उसके लिए इतना कुछ खोला हूँ मैंने शॉर्टकट करने के लिए। इसको इस तरीके से खींच के, तो कुछ इस तरीके से इसको इतना खींच के आराम से मेरा मोटर चेंज हो जाएगा। तो मोटर चेंज हो चुका है, तो चेक करेंगे। अभी 3 स्क्रू पे ही रहता है, तो पहले जैसा आवाज़ आ रहा था वैसा आवाज़ नहीं आ रहा। तो इसका है ना, कभी कभी इधर से भी घसता है, तो उसको भी है ना ज़रा घस के क्लीन करना रहता है। और ये वाला डायरेक्शन मोटर भी कभी कभी ख़राब होता है, तो उसको भी चेंज करना रहता है। तो अभी आवाज़ तो चला गया।